दोस्तों ये बंदा इस लड़की को शादी के लिए प्रपोज करने के लिए जाता है, लेकिन ये लड़की इसे एक चैलेंज दे देती है और बोलती है कि मैं तुमसे शादी करूंगी जब तुम मेरे लिए एक हेलीकॉप्टर बनाकर ले आओगे। इसके बाद ये बंदा इस लड़की के चैलेंज को एक्सेप्ट कर लेता है और लग जाता है एक लकड़ी के हेलीकॉप्टर को बनाने में। सबसे पहले यह अलग अलग लकड़ियों को लेकर इसमें कटिंग करके इसे अच्छे से जोड़ लेता है। और दोस्तों आपको लास्ट वाले सीन को भूल कर भी मिस नहीं करना है, क्योंकि यह बंदा लास्ट में कमाल की चीज को बना देता है जिसे शेयर करने पर इसे दूसरा वाला बंदा बना सकता है। लेकिन इस बंदे ने क्या बनाया वह देखने से पहले आप भी इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे। दोस्तों बंदे ने लास्ट में क्या ही कमाल के लकड़ी के हेलीकॉप्टर को बना दिया।